अस्सलाम अस्सलाम वालेकुम वालेकुम रहमतुल्लाहि व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बरकातुहू। तो वीडियो शुरू करते हैं। माशाल्लाह आज बहुत ही अच्छी और इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है। आज हमने क्या है कि आज हम पार्टी करें, तो खाना इकट्ठे कर। आज हमने बिरयानी बनवाई है, और ये खीरे, और ये रायता, और ये चने, ब्लैक चने ब्लैक चने, और इसमें प्याज भी मिक्स है। और मुंह में जो जब पानी आता है या खट्टा मीठा जो होता है वो लीमू है। वो लीमू भी है, और ये पेप्सी। तो शुरू करते हैं। आलू मटर वाली बिरयानी है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चने वाली बिरयानी है भाई। और मिनट ये तो यार, एक मिनट अभी सब्र तो कर मुझे। ये जो मंत्र पड़ा है, ये जो चीजें पड़ी, ये तो खाने दो यार। अल्लाह के बंदे, ये भी तो अल्लाह ताला का रिस्क दिया हुआ रिस्क है, खाने के लिए। आज इसको तो खाएं। बहुत ही मजा आने वाला है ना। रहता किधर है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा, रहता तो दो, रहता तो दो बाबा। ओए होए ओए, ओ तेरी है, कमाल है भाई। यार हो गया। रहता ये मुझे दे दो, हाँ भाई, क्योंकि मैंने भी डालना है रहता। चने खाने हैं ना? हाँ, चने भी मैं आओ खाऊंगा। जी, चना है, चलो। चलो अपने हिसाब से डालो, ये लो। आह, वो तेरी खैर लीमू, ये तो मजा ही दुबाला कर देगा। कमाल। आज माशाल्लाह बहुत ही अच्छी बिरयानी बनी है, लेकिन मैंने दिल करता है ये बस सारा खा जाऊं मैं। मुंह, वाह जबरदस्त। बड़ा मजा आ रहा है ना। और बिरयानी भी जबरदस्त बनी हुई है माशाल्लाह। ये पेप्सी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशाल्लाह रायता भी बहुत ही टेस्टी बना हुआ है। अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ, बहुत मजा आता है जब बिरयानी के ऊपर ये नबोया डाले ना।
अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। मजा आ गया। ऐसा